गैंगस्टर्स, हाँ? उन असली योद्धाओं के लिए ये काम बहुत आसान होगा। क्या मैं पैसों से इस परेशानी का हल निकाल पाऊंगा? सुनिए जरा, मुझे एक बॉडीगार्ड की जरूरत थी। क्या आप इसमें मेरी कोई मदद कर सकती हैं? हाँ, आप बिल्कुल सही जगह आए हैं। दरअसल मैं वीनन देश जा रहा हूँ और कोई चारा है नहीं, इसलिए मैं वहाँ पैदल जाना चाहता हूँ। अच्छा, दूरी देखते हुए आपको कम से कम 7 सोने के सिक्के देने होंगे। ये तो बहुत ज्यादा है। वैसे फिलहाल आने जाने की सुविधाएं बंद हो चुकी हैं, इसीलिए हमारी मांगे बढ़ गई है और उस हिसाब से आपको शायद 8 सोने के सिक्के भी देने पड़ सकते हैं। ठीक है, मैं समझ गया। ये लीजिए। हमारे पास आपके लिए एक बढ़िया पार्टी है। वेगनर, क्या आप यहाँ आ सकते हैं?